पुष्पा 2 के ट्रेलर की ऐसी डिटेल्स जिन्हें देखकर तुम्हारा दिमाग हिल जाएगा। तो सबसे पहले तो एनिमल मूवी के बाद अब पुष्पा रश्मिका को गुलाम बन चुका है, झुकेगा नहीं बोल के इसके ही कदमों में पड़ा है ये। जो था अल्लू अर्जुन फैन सब पुष्पा फायर से वाइल्ड फायर बन चुका है और अभी भी ये चंदन की लकड़ियों का ही धंधा कर रहा है। और कहीं तो उसने दूसरे देश में ये चंदन की लकड़ियां एक्सपोर्ट की होंगी, लेकिन उन्होंने इसका पैसा नहीं दिया तो ये वहाँ पर जाकर उनसे फाइट करके उनसे पैसा लेने के लिए गया है। मगर अभी भी इसका मेन विलन ये चुसा हुआ छोरा ही है जो की उसके धंधे में टांग अड़ा कर बैठा है। और पुष्पा की बाई को भले ही श्रीवल्ली क्यों न हो, लेकिन उसकी भावनाओं को सहलाने के लिए अभी भी मुजरे में जाता है, जहाँ पर हम यहाँ श्रीलीला को देख सकते हैं।